हेलो दोस्तों, नमस्कार। फिर से एक नई वीडियो में सभी का स्वागत है। देखिए दोस्तों, मेरे पास एक होम थिएटर आया हुआ है, जो कि ये दोस्तों टावर होम थिएटर है। कस्टमर लेकर आया है, बोल रहा है ये नो साउंड है, कोई साउंड नहीं है इसमें। मैं तो दिखा नहीं हूँ। चलिए दोस्तों, मैं ये लोकल शायद डेल्टा कंपनी का, मैं इसको चला करके दिखाता हूँ आपको। देखिए, मैंने करंट दे दिया, आवाज़ तो डिस्चा हुआ। पहले हम इसको ब्लूटूथ में कनेक्ट करेंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए कनेक्ट एक बार कर लेते हैं हम। करने के बाद इसको चला करके देखेंगे एक्चुअली इसका प्रॉब्लम क्या है, समझेंगे दोस्तों। इसका कौन सा वाला है, पहले तो ये वाला देखना पड़ेगा हमको। मैंने इसको कनेक्ट कर दिया और इसका गाना चला रहे हैं। देखते हैं क्या होता है। पहले कोई भी से एंशियस म्यूजिक ले लेते हैं। इसको देखेंगे। चलिए दोस्तों, मैंने एंशियस का म्यूजिक लगा दिया। देखिए दोस्तों, यहाँ मोबाइल में पूरा फुल साउंड दिए हुए हैं हम, और इसका भी फुल साउंड है। देखिए, इसका ट्रेबल बेस सब कोई फुल साउंड है। क्यों नहीं हो रहा है ये देखेंगे। सबसे पहले तो ये पैनल का हमको खोल के इसका वॉल्यूम चेक करना पड़ेगा। देखेंगे वॉल्यूम सही है या नहीं है, ठीक है ना। सबसे पहले हम इसको खोल लेते हैं यहाँ से। ठीक है दोस्तों, चलिए तो एक मिनट। देखिए दोस्तों, मैंने खोल लिया, गाना यहाँ चल रहा है। पहले चेक करेंगे, इसका चेक करने का तरीका है। देखिए दोस्तों, ये देखिए, यहाँ टच करके देखेंगे। चेक करके देखिए दोस्तों, इसका वॉल्यूम ख़राब है। चलिए दोस्तों, इसको खोल लेते हैं, इसका वॉल्यूम चेंज करेंगे। और वॉल्यूम कैसे चेंज करते हैं ये दिखाते हैं आपको। सबसे पहले यहाँ से इसको खोल लेंगे, ठीक है। देखिए तो देखिए दोस्तों, इसका इनार्ड है, यहाँ से खोल लेंगे, ठीक है। वो टाइट लगा हुआ है, यहाँ खोल लेंगे इसको, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसको खोल लेते हैं। देखिए दोस्तों, इसका पूरा हम खोल लिए यहाँ से। और ये वाला है, देखिए दोस्तों, एक मिनट दोस्तों, ये चलिए दोस्तों, इसको खोलने के बाद हम आपको दिखाते हैं। हाथ में देखिए दोस्तों, ये वाला हमने इसको यहाँ से खोल लिया, यहाँ से इसको खोल लिया। ये लगा हुआ है B100K, ठीक है। ये दोनों इसका ग्राउंड है और ये इन आउट है, ठीक है। ये ग्राउंड है, इन और आउट है, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसको पहले कैसे लगाते हैं ये भी दिखाते हैं। ये ऐसे ही हमारा पास भी है, लाया है। देखिए दोस्तों, ये वाला B100K का भी, ये भी है। देखिए दोस्तों, B100K का है, जो कि ये वाला लिए हैं। देखिए दोस्तों, ये वाला देखिए। सबसे तो पहले क्या करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है, ये जैसे ही वैसे ही फिटिंग करना पड़ेगा। कैसे करना पड़ेगा, ये देखिए, ये वाला जो है दोनों को वापस में जॉइंट कर देना है, क्योंकि इसको हम लोग ग्राउंड बना लेंगे, ठीक है। ये वाला कर दिए, ठीक है। ये वाला हमने कर दिया, इसका ग्राउंड कर दिया। अब इसको एक मिनट दोस्तों, देखिए दोस्तों, ये वाला हमने इसको ग्राउंड बना लिया। इसको पहले सोल्डिंग कर देंगे, ठीक है। इसको सोल्डिंग कर लेंगे, ये वाला यहाँ से सोल्डिंग कर लेंगे, ठीक है। हमने सोल्डिंग कर दिया, ग्राउंड का के लिए हमने बना लिया, ठीक है। देखिए दोस्तों, दोनों आपस में जॉइन कर लिया। अब देखिए दोस्तों, ये वाला देख रहे हैं ना, इसका ग्राउंड वाला वायर ये है, ठीक है। ये वाला इसको यहाँ से निकाल लेंगे, यहाँ से जहाँ से निकालेंगे वहाँ से लगा देंगे, साफ बात है, ठीक है ना। मेरा कहने का मतलब ये है, अगर आप समझ नहीं पाएंगे
क्या करेंगे ना, मोबाइल से फ़ोटो खींच लीजिएगा। फ़ोटो खींचने के बाद ठीक है, इसको आप जैसे देख करके लगा दीजिएगा। देखिए मैंने ग्राउंड का वायर निकाल लिया, यहाँ से ग्राउंड को ग्राउंड में लगा देंगे। ठीक है, मैंने इसको ग्राउंड में लगा दिया। ठीक है दोस्तों, ग्राउंड में ग्राउंड लगा दिया। ठीक है, ये वाला देखिए दोस्तों, ये एक इन है, ये इसको यहाँ से निकालते हैं। एक वायर निकाल दिया, बीच वाला वायर है, इसको भी यहाँ से निकाल लेंगे। ठीक है, हम लोग बीच से निकाला था, इसका भी बीच ही है। ठीक है, चाहे आप दाहिना बायां कहीं भी दे सकते हो, लेकिन जो जहाँ से निकालेंगे वहीं दे दीजिएगा। ठीक है, इसको थोड़ा हटा लीजिए। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैंने इसका कनेक्शन यहाँ दे दिया। ठीक है, एक यहाँ दे दिया। ठीक है, और एक इसका नीचे में दे देंगे। ठीक है, एक इसके नीचे में। ठीक है, ये दे दिया हमने। ठीक है, और बच गया 2 वायर, लास्ट वाला, इसको भी यहाँ से निकाल लेंगे। ठीक है, एक निकाल दिया, ये निकल गया। ठीक है, ये निकल चुका, इसको यहीं फेंक देते हैं। इसको फिर से एक रेड वाला को ऊपर में दे देंगे। चाहे रेड ब्लैक कोई भी चीज़ हो दोस्तों, इससे कोई मायने नहीं रखता, लेफ्ट राइट कोई मायने नहीं रखता, दे सकते हो। मैंने दे दिया यहाँ। ठीक है, और इसको भी यहाँ दे दिया। ठीक है, यहाँ दे दिया। ठीक है, चलिए दोस्तों, दे दिया। आप क्या करते हैं दिखाते हैं आपको। इसको क्या करेंगे दोस्तों, इसके अंदर में फिट करेंगे। कैसे, और भी कनेक्शन हम लोगों का ग्राउंड का कनेक्शन है, इसका लाइट का, ये भी करके दिखाएंगे आपको। सबसे पहले इसका ये वाला टांग काट देंगे यहाँ से। ठीक है, नहीं तो अड़ेगा, ये काट दिए, इसको ऐसे ही बैठाएंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों, ऐसे ही बैठा देंगे। ये बैठा दिया हमने। एक मिनट दोस्तों, बैठा करके हम चला के दिखाते हैं आपको। ठीक है, देखिए दोस्तों, इसमें इसके अंदर में फिटिंग कर दिया। ठीक है, और इसका यहाँ नट लगा करके इसको अच्छा से टाइट कर देंगे। ठीक है, इसको अच्छा से यहाँ से इसको अच्छे से टाइट कर देंगे। ठीक है, चलिए दोस्तों, टाइट कर दिए। ठीक है, और इसको अंदर में इसे लगा देंगे। ठीक है, इसको अंदर में से अच्छे से लगा देंगे, बाद में लगाएंगे फिर दोस्तों। पहले आपको चला करके दिखा देते हैं। ठीक है, पहले इसका ये वाला लगा देंगे। लगा दिया। देखिए दोस्तों, हम करंट दे दें। ब्लूटूथ मोड दोस्तों, ब्लूटूथ मोड एक ही बार में बोलना है। ठीक है, देखिए दोस्तों, के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। चैनल पर अगर नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना दोस्तों। थैंक यू। वीडियो